सब्सक्राइब कीजिए दी एंड्रॉइड पोर्टल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लकी और आप देख रहे हैं दी एंड्रॉइड पोर्टल यूट्यूब चैनल। और इस वीडियो में आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं मास्टर एंड डायनामिक की MEO5 इन ईयर हेडफोन्स की। ये क्वालिटी हेडफोन्स है और हाई एंड फीचर के साथ आते हैं और उसकी कीमत अप्रॉक्स $199 है, यानी अप्रॉक्स $200 के आसपास आपको मिल जाएंगे। और अगर आपको कोई शिपिंग चार्ज नहीं लगता है तो आपके एरिया में अगर नहीं फ्री है शिपिंग तो आपको जितना इसकी वैल्यू है उतने में मिल जाएंगे। अगर आपके एरिया में शिपिंग चार्ज ऐसा कुछ लग रहा है और आउट ऑफ सिटी है अगर आपका एरिया तो शायद आपको कुछ ज़्यादा पे करना पड़े। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी और देखते हैं क्या क्या इस बॉक्स में। तो सबसे पहले बॉक्स में अपन देख लेते हैं। यहाँ जैसा बॉक्स में मेंशन किया हुआ है कि ये मेड फॉर आईपॉड, आईफोन और आईपैड के लिए है। मीन्स के मोस्ट ऑफ जितने भी एप्पल डिवाइसेस हैं आप उनके साथ इसे यूज़ कर सकते हैं म्यूज़िक सुनने के लिए, वीडियोस देखने के लिए। और अगर आईफोन है आपके पास तो आप आईफोन पर कॉल अटेंड करने के लिए भी इसमें जो बिल्ट इन बटन्स हैं और वॉल्यूम कंट्रोल बटन्स भी हैं उनका यूज़ कर सकते हैं कॉल के दौरान वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए। तो बहुत ही अच्छे हेडफोन्स हैं ये। और जो इसमें यूज़ किया गया मटेरियल वो है ब्रास मटेरियल यूज़ किया हुआ है। और जो इसके ड्राइवर्स हैं वो टाइटेनियम कोटेड हैं, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है 8 mm के टाइटेनियम कोटेड ड्राइवर्स हैं यहाँ पे। और साउंड काफ़ी अच्छा है इसका, मैंने सुना हुआ है कि बहुत अच्छे आते हैं ये एयरफोन। तो चलिए आज मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ इसकी और देखते हैं क्या है इस बॉक्स में। तो शायद इस तरफ से है ये। तो इसे खींचने के बाद देखते हैं बॉक्स। तो ये तो खाली है, इसे करते हैं साइड। तो सबसे पहले ये जो है इसमें ये देखिए हेडफोन्स इसके अंदर हैं और ये एक फैब्रिक जैसा ही मटेरियल है, फैब्रिक या कार्डबोर्ड मटेरियल जैसा ही कुछ है जिसका बना हुआ है, लेकिन ये दिखता है थोड़ा बहुत क्वालिटी दिखता है ये। और ये कवर सी है ये खाली ये। ओके, ये इसे आप इस तरह यूज़ कर सकते हैं कैरी करने के लिए, कैरी बॉक्स आप बोल सकते हैं। ये जो फिनिश देख रहे हैं बहुत क्लासी लुक देती है इसका और देखने में एकदम सिंपल और कॉम्पैक्ट है। तो मतलब अगर आप इसे कहीं ले जाना चाहें तो अपनी पॉकेट में डालकर भी ले जा सकते हैं ये पूरा का पूरा हेडफोन सेट। और इसके अंदर आपको मिल जाएंगे एयर टिप्स, जो इसके सिलिकॉन टिप्स आती हैं वो। और काफ़ी हैंडी है ये, मीन्स आप इजीली पकड़ सकते हैं अपने हाथ में और कोई टेंशन नहीं, कोई इश्यू नहीं आएगा आपको इसको ले जाते वक्त। और जो फिनिश आप देख सकते हैं इसमें एक इसमें स्टिचिंग की हुई है जो एकदम यूनिक लुक देती है इसकी। और साइड में भी एक स्टिचिंग फिनिश जो इस टाइप का दिया हुआ है, कस्टम लुक जो इसका है वो मिलता है। तो चलिए इसे ओपन करके देखते हैं। तो जैसा कि तो ये आप देख सकते हैं ब्रास मेटल के हेडफोन्स हैं। और तो इसे रखते हैं साइड में, पहले बॉक्स में देख लेते हैं क्या है। तो ये एक कुछ है ये, आई थिंक मुझे भी नहीं मालूम क्या है ये, बाद में देखेंगे इसे। इस पैकेज में आपको पॉलिशिंग क्लॉथ भी मिलेगा जो आप पॉलिश करने के लिए या साफ़ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं अपने हेडफोन को। तो चलिए ये भी सिंपल ही है, कुछ खास है नहीं इसमें। और इसके नीचे अगर देखिए अपन तो ये क्लिप है यहाँ पे, शॉर्ट क्लिप, जिसका उपयोग आप अपने एयरफोन को क्लिप करने के लिए कर सकते हैं, मैनेज करने के लिए वायर्स को, एयरफोन के वायर्स को। तो कुछ अच्छा ही है मटेरियल, फाइबर नहीं कह सकते,
मेटल भी नहीं कह सकते, मेटल फाइबर जैसा ही कुछ है, बट एग्जैक्ट इसके साथ आपको एक कार्ड भी मिल जाता है, थैंक यू कार्ड ऐसा कुछ है। तो चलिए इसे भी रखते हैं साइड में। और बॉक्स के अंदर और भी है ये कुछ है जो आपको मिलता है इसमें। ओ पाउच है, कैनवस पाउच या बोल सकते हैं आप इसे। और ये कुछ हार्ड सी चीज़ है इसके अंदर जो ऑटोमेटिकली क्लोज या बंद होती है, बस आपको प्रेस करना होता है इस तरह, फिंगर डाल कर उस तरह प्रेस कर दीजिए और खुल जाएगा, एयरफोन डालिए और पैक हो जाएगा ये। तो क्वालिटी इसकी भी थोड़ी हार्ड है और अच्छा है, अच्छा केस है, पॉकेट केस जो भी बोल दीजिए, स्लीव रखने के लिए अपने एयरफोन को। और मैनुअल डायरी इसकी, ओहो मीन्स के कोई नहीं, यूज़र मैनुअल है इसका, पढ़ लीजिए आपको टाइम हो अगर तो चलिए अब मैं बता रहा हूँ आपको इस हेडफोन्स के बारे में। तो इसको ओपन करते हैं अपन। ये मैनेजमेंट जो इस, या आप कह सकते हैं इसे रखने का वे एकदम यूनिक और अच्छा है, सिंपल आप देख सकते हैं। मैट फिनिश, टैंगल फ्री वायर्स जो इसके साथ आते हैं, मीन्स के जो बाकी हेडफोन या हेडफोन वायर के साथ होता है कि वो टेंगल हो जाते हैं और उन्हें फिर फिक्स करने में बहुत टाइम लग जाता है। तो इनके साथ ऐसा कुछ नहीं होने वाला है आपको। ये टेंगल फ्री वायर्स हैं जो, और इसकी लंबाई तकरीबन 1.2 मीटर्स के आसपास है। तो 1.2, और ये फिनिश देखिए आप, एकदम मेटल फिनिश के साथ आते हैं और एकदम ग्लासी लुक है एकदम जिसका। क्वालिटी मेंटेन की हुई है अच्छी इसमें, इस एयरफोन में। और देखिए लेज़र कटिंग नेम जो मेटल पर करते हैं उस टाइप का कुछ है इस पर, कंपनी। और एक्सटर्नल माइक जो मिल जाता है आपको अलग अलग से, इस पर इनलाइन माइक है, मींस क्वालिटी मेंटेन करने के लिए आपकी वॉइस की। अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं और आप कॉल करते हैं इस एयरफोन से, तो क्वालिटी मेंटेन करने के लिए बनाया हुआ है ये। और ये देखिए प्लस माइनस बटन वॉल्यूम के लिए, और ये जो सीरियल नंबर है ये हर हेडफोन पर अलग होता है। और देखते हैं कि इस राउंड बॉक्स जो ये गोल बॉक्स है इसमें है क्या। तो इसमें एक पेपर मिल जाएगा आपको, ये बताता है कि आपको इसमें 4 एक्स्ट्रा जो टिप्स हैं आपके ईयर टिप्स वो मिल जाएंगे इसमें, आपको 4 अलग अलग मिल जाएंगे। तो इसमें एक्चुअली 3 ही हैं टोटल, मीन्स 4 हैं मिलाकर, इसमें 3 हैं और एक जो आपके एयरफोन में ऑलरेडी लगे हुए हैं। तो टोटल 4 मिल जाएंगे आपको अलग अलग साइजेस के, जो आप यूज़ कर सकते हैं अपने फिट के अनुसार, अपने कान के फिट के अनुसार, कि जो आपके कान में फिट होता हो उस हिसाब से। पीछे साइड लैंग्वेज अलग है, चलता है। चलिए तो अब देखते हैं बॉक्स के अंदर। तो इसमें आपको मिल जाएंगे 3 एक्स्ट्रा ईयर टिप्स अलग अलग साइजेस के। और ये ईयर टिप्स के जो बीच में जो वॉल्यूम ग्रिल आती है, साउंड ग्रिल, साउंड मेंटेन करने के लिए ऑडियो साउंड को हम करते हैं एंड, क्योंकि बस बॉक्स में आपको इतना ही मिलेगा। और अगर आप कुछ ऑफ़र है आपके, अगर जब आप ख़रीदते हैं इन एयरफोन्स को, अगर ऑफ़र है तो आपको ऑफ़र का भी लाभ उठा सकते हैं। लेकिन इस बॉक्स में आपको इतना ही सब मिलेगा। क्लिप है। तो नमस्कार दोस्तों और धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। आप हमारे चैनल को
सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छा ये एयरफोन लगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपके फ्रेंड्स भी ये एयरफोन ख़रीदें तो आप हमारा वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के लिए।